तो यार आज सुबह-सुबह जब मैं अपनी दुकान खोलता हूँ यार आप लोग यकीन नहीं करोगे मैंने क्या देखा एक मोटा सा चूहा यहाँ कुर्सी पे बैठ के आराम से कप सिरप का पाउच पी रहा था। यार यहाँ से पाउच निकाल के कुर्सी पे ले जाके पी रहा है। अब इस चूहे का मैं क्या करूँ प्लीज़ कमेंट करके बताओ। लेकिन हाँ, मैं मारने में बिलीव नहीं रखता। फिर मैं खाता हूँ अपना पॉपकॉर्न और साथ में चाय, सोचता हूँ गम को मिटाई देता हूँ। फिर आते हैं कुछ कस्टमर तो मेरा गम भी मिट जाता है। मैं देता हूँ उनको दवाइयाँ, उनसे लेता हूँ पैसे। फिर आती है ये आंटी जो कि हमारी रेगुलर कस्टमर है, हमसे दवाई लेती है, हमें देती है पूरे 500 रुपए। फिर आ जाते हैं पापा, मैं निकल जाता हूँ घूमने फिरने के लिए अपने दोस्तों के साथ। यहाँ पे आता हूँ मोमोज खाने के लिए जो कि यार बहुत अच्छे होते हैं। बाय बाय।